तो नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग आ चुके हैं नागझिरी वाटरफॉल। और आप सब देख सकते हैं अभी पानी कम चल रहा है, बारिश नहीं हुई है, तो यहाँ पे लोग बहुत अच्छे से नहा भी रहे हैं क्योंकि ज़्यादा गहरा नहीं है। ज़्यादा 8 या 9 फीट गहरा है, पर ज़्यादा से ज़्यादा। और लोग बहुत अच्छे से नहा भी रहे हैं, देखो आप लोग। पर हाँ, जब पानी यहाँ पे बढ़ जाता है तो यहाँ पे नहाना थोड़ा रिस्की हो जाता है क्योंकि पानी 13 या 14 फीट तक पहुँच जाता है कई बार। और ये झरने का पानी भी बहुत तेज चलता है और ऊपर से क्या लैंडस्लाइड होने का बहुत डर रहता है। इसलिए अगर आप लोग यहाँ नहाने की सोचें तो सिर्फ जब ही नहाएं जब पानी कम चल रहा हो। और बाकी फिर महादेव की कृपा तो है ही। हर हर महादेव।